ये गनशूट की कॉल मिली हुई थी, तो हम वहाँ पे पहुँचे मौके पे, तो हमें इंजर्ड मिला। इसको हमने एम्बुलेंस बैठा के हॉस्पिटल छोड़ दिया था। विकास सन ऑफ जगदीश, एज 31। इसका एड्रेस है श्री राम मंदिर, हाउस नंबर 294, अलीपुर। तो अलीपुर में कौन सी जगह की कॉल थी? ये बालाजी धर्मकाटा, उसके फ्रंट की बात। कुछ नहीं जी, आराम से खड़े हम तो बातचीत कर रहे थे जी। बाइक पे आए जी 2 बंदे जी, वो इतनी दूर खड़ा था, 10 फुट का फासला था जी। नुकरा हुआ इधर आ, नुला आ रहा हूँ भाई, अभी बात कर रहे हैं। फिर नुरा आ रहा नहीं आ रहा, फिर ये गया भाई उसके पास। हम साइड में ही खड़े थे, मैं बात करते काम का ही है, मिलते जुलते थे, दुआ सलाम भी जी, आते जाते थे, जाना है। तो नुरा तू आ क्यों नहीं रहा था? एक बार आवाज़ मार ली, 2 बार मार ली, आया कैसे नहीं तू? नुला तू भी तो आ सका था, तू मेरे को आवाज मारा, दिख रहा बात कर रहे है, तू ही आ जाता, बाइक यही रोक लेता, तू तो चौधरी लग रहा है तू। नुला फालतू बोल रहा है, तेरा कट्टा मार दूंगा। नुला मार के देख ले। फिर उसने निकाल के दिखाया जी, फिर बदतमीजी करता रहा, फिर एकदम मार दिया छाती में सीधा जी। सीधी गोली मार दी। हमने पकड़ने की कोशिश करी जी, भाग गया जी।